والصلاة والسلام على رسوله رحمة للعالمين شفيع المذنبين خاتم النبيين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا حبيبنا وحبيب ربنا طبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت الأهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة صدق الله مولانا العظيم قد قال الله تبارك وتعالى عز وجل في شان حبيبه ونبيه مخبرا وآمرا
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبي قابل صد احترام حاضرین و سامعین کرام، بڑی محبت کے ساتھ، بڑی عقیدت کے ساتھ عزیز گرامی جناب شہزاد حسین صاحب اور عزیز القدر محمد سعید احمد رحمانی صاحب نے آج کی اس مبارک محفل کا اہتمام اور انعقاد کرنے کا شرف حاصل کیا. یہ محفل ماہ محرم الحرام میں ہر سال پہلے عشرے میں وہ منعقد کرتے ہیں. اللہ رب العزت بارگاہ اہل بیت اطہار میں ان کی محبت اور ان کی عقیدت کا یہ نذرانہ باری تعالیٰ قبول فرمائے، اور آج کی اس مبارک محفل کے جتنے بھی حاضرین موجودین سامعین کرام ہیں، میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت شہادت کربلا کے فیضان سے ہر آنے والے کی نیک مراد پوری فرمائے، اور ان مبارک اور پاک ہستیوں کے ذکر کی برکت سے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے نیک مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے. آج کا موضوع بڑا مختلف نوعیت کا ہے، چونکہ بانیان محفل نے یہ موضوع دے دیا اور میں اسی پر انشاءاللہ گفتگو کرنے کا شرف حاصل کروں گا. اصل مقصد یہ ہے کہ ان پاک ہستیوں کا ذکر بے نیاز رب نے قرآن مجید میں جگہ جگہ فرمایا، اور ہمارا ایمان ہے ذکر الانبیاء عبادت و ذکر الصالحین کفارۃ. اللہ کے نبیوں کا جب ذکر کیا جائے تو عبادت لکھی جاتی ہے، اور جب اللہ کے مقربین اور محبوبین اور صالحین کا تذکرہ کیا جائے تو ان کا ذکر کرنا ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. آپ جب بھی کسی محفل میں حاضری کے لیے ارادہ کریں تو یہ نیت کیا کریں کہ اس محفل میں جتنی دیر ہم انبیاء کا تذکرہ سنیں گے ہمارا بیٹھنا عبادت لکھا جائے گا، اور جتنی دیر اللہ کے مقبولین اور محبوبین کا ذکر سنیں گے ہمارا وہ سننا جو ہے وہ عمل ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. ان محفلوں میں آنے کی اپنی ہی برکتیں ہیں، اور ان محفلوں میں آنے کا اپنا ہی کیف اور سرور ہے. یہ آنے والے کی نیت پر موقوف ہے،
कि वो किस नियत के साथ महफ़ल में हाज़िरी देता है और किस नियत से महफ़ल में मौजूद रहता है। सही बुखारी शरीफ की पहली हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि आमाल का दारोमदार नियतों पर है। जैसी नियत लेकर के बैठेंगे वैसा ही उसका अजर मिलेगा। मुहर्रम शरीफ के दिन हैं और उन पाक हस्तियों के ज़िक्र की महफ़लें जगह जगह सजाई जा रही हैं। आज की मेरी गुफ्तगू का उन्वान कुरान मजीद की रोशनी में वो मुकद्दस हस्तियां हैं जिनकी शान, जिनकी अजमत, जिनका मकाम, जिनका मर्तबा बेनियाज रब ने ख़ुद कुरान में बयान फरमाया। उन हस्तियों को आपस में मुकाबला बाजी करना, उन हस्तियों को तोलते फिरना, ये ईमान के मनाफी है। बात सहाबाए किराम की हो या तस्करा अहले बैत अतहार का हो, यौमहातुल मोमिनीन का जिक्र हो, अपने अकायद और नज़रियात का क़िबला दुरुस्त कर लीजिए। एक उसूल अगर आपने समझ लिया और अपने ज़ेहन नशीन कर लिया तो ज़िंदगी भर भी बंदा गुमराह नहीं हो सकता। वो उसूल क्या है? मकाम अपना अपना, मर्तबा अपना अपना, मकाम अपना अपना, मर्तबा। जिसको रब ने जो इज्जत दी है, जिसको रब ने जो मकाम दिया है, जिसको रब ने जो मर्तबा दिया है, वो उन्हीं का हक है, वो उन्हीं की शान है। लिहाजा जितने भी साहिब मरातब हैं, साहिब दरजात हैं, उनकी अपनी फजीलत है, उनकी अपनी शान है, उनका अपना मकाम है। मैं चंद मिसालें दे के समझाऊँगा। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी हजरत मआज बिन जबल रदी अल्लाह ताला ने, ये जलीलुल क़द्र सहाबी हैं मेरे आका करीम के, इनके बारे में मेरे आका ने क्या फरमाया, जिसके बारे में अर्श वाले रब ने कुरान में जो फरमा दिया वो उनकी शान करार पाया, और मेरे आका करीम ने जिसके हक में जो फरमा दिया वो उनकी शान करार पाया। अब उनका आपस में तकाबुल करना ये किसी तरह भी रवा नहीं है। आप सब सुनते रहते हैं मेरे बयानात और खिताबात, अब तो ये बातें आपको ज़ुबानी याद हो गई। 1,25,000 सहाबा की तादाद कितनी है? 1,25,000। मेरे आका के जान निसार और वफा शियार सहाबा, उनकी तादाद कितनी है? 1,25,000 सहाबा में से मेरे आका करीम ने ये फरमाया तो सिर्फ हजरत मआज के लिए फरमाया। जिसके लिए जो फरमा दिया वही उसकी शान है, वही उसका मकाम है, क्योंकि मेरे आका ने उस जुबान से ये जुमले इरशाद फरमाए, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। बेनियाज रब ने कुरान में फरमाया, मेरे महबूब अपनी मर्जी से तो कुछ कहते ही नहीं, अपनी मर्जी से हुजूर कुछ कहते नहीं, जो रब की मर्जी होती है मुस्तफा वही बोल बोलते हैं। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। हजरत मआज बिन जबल के बारे में मेरे आका ने फरमाया, आलमो बिल हलाल वल हराम मआज बिन जबल, फरमाया मेरे 1,25,000 सहाबा में से मआज बिन जबल वो है जिसको अल्लाह ताला ने
हलाल व हराम के एतबार से सबसे ज्यादा इल्म अता किया। यानी मेरे आका ये फरमा रहे हैं, इसमें तफजील का सीगा है, आलमो बिल हलाल वल हराम, अशिया के हराम होने और हलाल होने का सबसे ज्यादा इल्म जिस शख्सियत के सीने में रखा गया है उस सहाबी रसूल का नाम मआज बिन जबल है रज़ी अल्लाह। बाज़ खूबियों में बाज़ शानों में अल्लाह तबारक व ताला ने जुदा जुदा अपने महबूब के सहाबा को मरातब अता की है, चुन चुन कर सबको अजमतों से नवाजा है। इसका ये मतलब नहीं होता कि दूसरों में वो खूबी नहीं पाई जाती, मुराद ये है कि तमाम सहाबा हलाल व हराम का इल्म रखते हैं, मगर इस फन में और इस इल्म में अल्लाह ताला ने इनफिरादी मर्तबा और मकाम अता किया है मआज बिन जबल को रज़ी अल्लाह। और सवालात सहाबा में से इल्म कुरान में और कुरान की तफसीर के इल्म में सवालात सहाबा में से चुनकर सबसे मुमताज किया तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को मुमताज किया। कुरान का इल्म तफसीर का इल्म सबसे ज्यादा सवालात सहाबा में जिसके पास है उसका नाम है अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, उन्हें शेखुल कुरान भी कहते हैं। और तफसीर इब्ने अब्बास तमाम मुफस्सरीन किराम इक्तिसाब फैज़ करते हैं तो इस सहाबी रसूल से करते हैं जिनका नाम अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास है रज़ी अल्लाह अन्हु। इसी तरह हदीस के इल्म में और हदीस के पद में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद को चुनकर मुमताज किया गया। पूरी उम्मत के अंदर सवालात सहाबा में जिस जिस को हदीस पाक का इल्म दिया गया है उलूमे हदीस में अल्लाह तबारक व ताला ने चुनकर सबसे ज्यादा मुमताज मर्तबा अता किया है तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद को अता किया है। इसी तरह मेरे आका के एक जान निसार सहाबी हैं हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रदी अल्लाह ताला को, जिनका आज जुमे में भी मैंने तस्करा किया है। ये हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक के नवासे हैं अब्दुल्लाह बिन जुबैर रदी अल्लाह। तो अब्दुल्लाह बिन जुबैर यानी अब्दुल्लाह के वालिद हजरत जुबैर जो हैं रदी अल्लाह तआला ने इनके मुतल्लक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सहाबा तो सवा लाख हैं किसी और के लिए नहीं फरमाया, ये फरमाया तो किन के लिए, हजरत जुबैर के लिए। फरमाया दुनिया वालों हर नबी का कोई ना कोई हवारी हुआ है, फरमाया मेरी उम्मत का और मेरा हवारी जो है वो जुबैर है। ये मुख्तलिफ फजाइल हैं जिनमें से चुनकर अल्लाह करीम ने मुमताज किया है। और 26वें पारे में सूरह अल-फतह के आखिरी रुकू के अंदर देखा जाए तो हुजूर के तमाम सहाबा के मजमूई फजाइल सूरह फतह के अंदर आखिरी रुकू में तमाम सहाबा के इज्तिमाई फजाइल बयान किए गए। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुकअन सुज्जदा, ये तमाम सहाबा की फजीलतें हैं, तमाम सहाबा इसके मिसदाक हैं, मगर हजरत गौसुस्सकलैन सैयदना अब्दुल कादर जीलानी रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि वल्लज़ीना माहू तमाम सहाबा हुजूर की मईयत में साथ साथ रहने वाले हैं, मगर बेनियाज रब ने सारे सहाबा में से मईयत मुस्तफ़ा के लिए अबू बकर को चुनकर बाकी तमाम सहाबा से मुमताज कर दिया है। मईयत मुस्तफ़ा में इम्तियाजी मकाम तो हजरत अबू बकर का है। मैं फिर वजाहत करना चाहता हूँ, इसका ये मतलब नहीं है कि दूसरे सहाबा में वो खूबी नहीं,
तमाम सहाबा मईयत में रहने वाले हैं, तमाम सहाबा सोहबत में रहने वाले हैं, मगर सोहबत मुस्तफ़ा के लिए और मईयत मुस्तफ़ा के लिए और कुर्ब मुस्तफ़ा के लिए 1,25,000 सहाबा में बेनियाज रब ने अबू बकर सिद्दीक को चुनकर बाकी तमाम सहाबा से मुमताज कर दिया। गार में हजरत सिद्दीक हुजूर के साथ है ना, तो साथ का जिक्र कुरान में भी आया, सानियसनैन इज हुमा फिल गार इज यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। इस मैयत का जिक्र, गार की मैयत का जिक्र अर्श वाले रब ने कुरान में भी किया। तो मैयत में अबू बकर सिद्दीक को चुनकर बाकी सब से मुमताज किया। इसीलिए मेरे आका की हदीस है, सामने बैठे हैं अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु, हुजूर ने फरमाया अंत साहिबी फिल गार व साहिबी अलल हौस। अबू बकर तू गार में भी साथी है, तू कयामत के दिन हौजे कौसर पे भी तू मेरा साथी है। तो मईयत में चुनकर अबू बकर सिद्दीक को मुमताज कर दिया। फिर अशिद्दाउ अलल कुफार, तमाम मुफस्सिरीन किराम ने लिखा ये तमाम 1,25,000 सहाबा की फजीलत है, वो कुफर से नफरत करने वाले, कुफर से बेजार, कुफर पर शिद्दत करने वाले, मगर कुफर से नफरत और शिद्दत और बेजारी में बेनियाज रब ने उमर बिन खत्ताब को चुम कर बाकी सब सहाबा से मुमताज कर दिया। रोहमाऊ बैनहुम, तमाम सहाबा की फजीलत है कि आपस में रहम दिल हैं, नरम खू हैं, हर सहाबी नरम दिल, रहम दिल, नरम मिजाज और नरम खू है, लेकिन अर्श वाले रब ने रहम दिली में और नरम खुई में उस्मान गनी ज़िन्नूरैन को चुनकर बाकी सब से मुमताज कर दिया। ये मुमकिन नहीं, तसव्वुर नहीं किया जा सकता, हुजूर की जाहिरी हयात तैयबा में कभी ऐसे नहीं हुआ को पहली रकत में शामिल हो रहा है को दूसरी में हो रहा है, ये तसव्वुर नहीं था। वो तो मुंतजिर रहते थे सहाबा, और जब सहाबा मुंतजिर होते थे आका तशरीफ लाते थे, और फिर मेरे आका अपने गुलामों को नमाज पढ़ाते थे। ये तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि कोई बेनमाज हो, इसलिए अर्श वाले रब ने फरमाया तराहुम रुकअन सुज्जदा, मुजारिया का सीगा है तराहुम, ए प्यारे महबूब आप देखते हैं और देखेंगे आपके ये तमाम सहाबा कभी रुकू में नजर आते हैं, कभी सजदे में नजर आते हैं। तराहुम रुकअन सुज्जदा, ये गुलाम कभी आपको रुकू में दिखाई देते हैं, कभी सजदे में। ये तमाम सहाबा की मजमूई फजीलत है, मगर गौसुस्सकलैन पीराने पीर दस्तगीर शेख अब्दुल कादर जीनानी फरमाते हैं कि इबादत गुजारी में 1,25,000 सहाबा में अर्श वाले रब ने हैदर कर्रार ताजदार हल अता को चुनकर बाकी सबसे मुमताज कर दिया। तराहुम रुकान सुज्जदा, इबादत गुजारियों में मौला अली की शान ही निराली है। समझ आ रही कुछ, हर सहाबी इबादत गुजार, हर सहाबी शब जिंदा दाग, हर सहाबी सहर खेज, मगर इबादत गुजारियों शब बेदारियों में अर्श वाले रब ने मौला अली को चुनकर बाकी सबसे मुमताज कर दिया। उसकी झलक देखनी हो तो पिंडली मुबारक में तीर लग गया था,
अली पाक की पिंडली मुबारक में तीर लगा है। लोगों ने कहा इंतजार करो, जब नमाज शुरू करेंगे तीर निकाल लोगे, इन्हें खबर भी नहीं होगी। एक नमाज की हालत में है, ये है मौला अली की नमाज। बेनियाज रब फरमाते तराहुम रुकअन सुज्जदा, हर साहबी इबादत गुजार है, सब जिंदादार है, मगर इबादत गुजारियों में जो मकाम और मर्तबा हैदरे करार को दिया गया है वो बाकी सबसे मुमताज है। एक उसूल याद रखना, मकाम अपना अपना, मर्तबा एक मर्तबा, मोहब्बत से कह दो मर्तबा, मकाम मर्तबा अपना अपना, मकाम और मर्तबा है। और तुम्हें किसने हक दिया है कि तुम तराजू लेके तोलते फिरो? जब मुबाला का वक्त आया था ना, नजरान के ईसाई आए थे, नजरान के ईसाई, उन्होंने कहा हम आपसे मुबासा करना चाहते हैं, डिबेट करना चाहते हैं, मुबासा होगा, बातचीत होगी। अर्श वाले रब ने फरमाया प्यारे मदीने वाले महबूब अब मुबासे खत्म, बातचीत खत्म, महबूब इनको कह दो आओ मेरे साथ मुबाला करो, मैं अपने बेटों को ले आता हूं तुम अपने बेटों को ले आओ, मैं अपनी औरतों को ले आता हूं तुम अपनी औरतों को ले आओ, मैं अपनी जानों को ले आता हूं तुम अपनी जानों को ले आओ। मकाम अपना अपना, मर्तबा थोड़ा सा बोलना पड़ेगा, मकाम आवाज नहीं आई, मकाम मर्तबा। वो इनका मकाम आया तो फरमाया बेनियाज रब ने 26वें पारे में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लजीना माहु अशिद्दाउ अलल कुफार रुहामाउ बैनहुम तराहुम रुकान सुज्जदा। और उन हस्तियों की बात आई, नजरान के ईसाइयों बहस नहीं होगी, बातचीत खत्म, दलाइल खत्म, आओ फैसला कुन मार का, हम अपने बेटों को ले आते हैं तुम अपने बेटों को ले आओ, हम अपनी औरतों को ले आते हैं तुम अपनी औरतों को ले आओ, हम अपनी जानों को ले आते हैं तुम अपनी। बड़ी माजरत के साथ सीगे जमा के हैं, सीगे सीगे जम अपना व अपनाकुम निशाना व निशाकुम अनफुसना व अनफुसकुम, वो जमा के सीगे हैं। और जमा का सीगा उसका इत्तेलाक कम अज कम तीन अफराद पर होता है। कितने अफराद पर? अरबी जुबान का कायदा है जमा के लिए तीन आदमी चाहिए, उर्दू जुबान में दो पे काम चल जाता है। अरबी के अलावा हर जुबान में जमा के लिए दो फर्द पाए जाएं तो जमा का सीगा बोला जाता है, मगर अरबी ऐसी वसी जुबान है इसके अंदर तीन अफराद हो तो जमा का सीगा है, दो के लिए ये अलग सीगा है, उस सीगे का नाम है तस्निये का सीगा। यहां तस्निये का सीगा नहीं, जमा का सीगा है। अबनाना वाबनाकुम, पूरी आयत सूरह आले इमरान में तीसरा पारा, कौन सा पारा है? सूरह कौन सी है? आवाज नहीं आई, सूरह आयत नंबर 61 नंबर आयत कुरान की। फकुल, अर्श वाले रब ने फरमाया प्यारे महबूब कह दे ही नहीं साइयों को, फकुल महबूब बात मेरी है जुबान तेरी है। इन नजरान के नसरानियों को कह दो महबूब फकुल तालो आओ मैदान में, तालो आओ मैदान में, तालो नदऊ
अबनाना व अबनाकुम, निसाना व निसाकुम, अनफुसना व अनफुसकुम। मैं अपने बेटे ले आता हूं, तुम अपने बेटे ले आओ। मैं अपनी औरतें ले आता हूं, तुम अपनी औरतें ले आओ। मैं अपनी जाने ले आता हूं, तुम अपनी जाने ले आओ। आओ पेड़ विच मैदान बिछाओ, बेनियाज रब करेंगे क्या? और मैं सुम्म नब्तहिल, फिर असी मुबाला करांगे। सुम्म नब्तहिल कुरान के लफ्ज है, मुबासा खत्म, मुबाला होगा। फनजअल लानतल्लाह अलल काज़िबीन, हम इकट्ठे होकर अब मुबाला करेंगे। मुबाला क्या है? इकट्ठे होकर जो जो झूठा है उस पर अल्लाह की लानत करेंगे। कुरान है सूरह आले इमरान, तीसरा पारा है, आले इमरान की आयत नंबर 61 है। فَنَجْعَلْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ, अब मुबाला होगा, दुआ मांगेंगे, या अल्लाह जो झूठा है उस पर अपनी लानत फरमा दे। मैदान में आओ। तो हुजूर जब मैदान में तशरीफ ले गए तो किन को लेके गए? मकाम अपना अपना, कह दो मकाम, आवाज नहीं आई, मकाम मर्तबा, भाई उनका मकाम उनका, इनका मकाम इनका, उनका मर्तबा उनका, इनका मर्तबा इनका, उनकी शान उनकी शान, इनकी शान इनकी शान। वो अपनी शान में बेमिसाल, वो अपने मकाम में बेमिसाल, वो अपने मर्तबे में बेमिसाल, ये अपनी शान अपने मकाम मर्तबे में ये बेमिसाल, मिसाल उनकी भी नहीं, मिसाल इनकी भी। अगर है तो ले आओ, फिर है तो लाओ, फिर मिसाल उनकी भी नहीं, मिसाल। तुसा डांगा फड़िया ने, इत तरकड़िया फड़िया ने, लाओ अगर कोई मिसाल है तो। सुनोगे सरकार किसको लेके गए? उंगली के साथ कौन लगा हुआ है? इमाम हसन मुस्तफा है। इधर दाई तरफ इमाम हसन मुस्तफा, और इधर आगोश में बगल में हुसैन शहीद करबला। अबनाना व अबनाकुम, मैं अपने पुत्र ले आना, अपने बेटे ले आना, तुसी अपने ले आओ। शाहकोट वालों सरकार किन को ले गए? हसनैन करीमैन, कह दो हसनैन, आवाज नहीं आई, हसनैन। इधर हसन मुश्तबा, इधर हुसैन शहीद करबला। चश्मे फलक देख रही है, कायनात का जर्रा जर्रा अजमतों के नजराने पेश कर रहा है। मौला तेरे महबूब कहते हैं मैं अपने बेटे लाता हूं, तुम अपने बेटे लाओ। देखते हैं मुस्तफा किन को लेके जाते हैं, देखा तो हसन आ रहे हैं, हुसैन आ रहे हैं। निशाना व जमा के सीधे हैं, चाहिए था तस्निए का सीगा, क्योंकि दो बेटे हैं हसन हुसैन, सीगा जमा का। निशाना व निशाकुन, तुम अपनी औरतों को ले आओ, हम अपनी औरतों को ले आते हैं। तो सरकार तो एक ही हस्ती को लेके गए थे, जिस हस्ती का नाम जहरा पाक है। इधर हसन मुश्तबा, इधर हुसैन शहीद करबला। मेरे आका के पीछे सैयदा जहरा सलामुल्लाह अलैहा, पीछे जहरा है, और उनके पीछे जरा झांक के देखा तो हैदर कर्रार मौला अली। कैसा हसीन मंजर होगा,
कैसा हसीन मंजर होगा। आफताबे नबूवत जलवा कर रहे, नातके वही है, रसूल सकलै ताजदारे कायनात है, इमामुल अंबिया है, सैयदुल मुरसलीन है, मैदाने मुबाहला में आ रहे हैं, इधर हसन पाक, इधर हुसैन पाक, अकद में जहरा पाक, और उनके अकद में हैदर कर्रार ताजदारे हल्लता। पूछा आका, जहरा के पीछे अली को क्यों रखा? तेरा कुरान तो कहता है अल रिजालो कब्बामून अलन निसा। अहमद रजा ताजदारे बरेली तर्जमा करे इस आयत का, अल रिजालो कब्बामून अलन निसा, बाकी सब ने तर्जमा किया मर्द औरतों पर हाकिम हैं। मर्द औरतों पर, बोलो यार, मर्द औरतों पर हाकिम है, हुक्म मर्दां दा चलना है। और इमाम अहमद रजा ने तर्जमा किया मर्द औरतों पर अफसर हैं। कंजुल ईमान फी तर्जमतिल कुरान पढ़ के देख, हुक्म अफसर दा चलना है, इसलिए अहमद रजा ने तर्जमा की। ये अलग बात है कि उल्टी गंगा बह रही है, लेकिन कुरान बहरहाल हक है। अर रिजाल कब्बामून अलन निसा, मौला क्या मामला है? अली को होना चाहिए था आगे, जहरा पीछे होती। फरमाया जहरा के पीछे अली को इसलिए खड़ा किया है कि जब हम नजरान के ईसाइयों से मुबाला करने के लिए मैदान में उतरेंगे तो जहरा के कदमैन के निशान जमीन पर सख्त होंगे, उन पर अली का कदम आएगा, किसी गैर की निकाह जहरा के कदमों के निशान पर न पड़ जाए, इसलिए पीछे अली, इसलिए पीछे अली। फकुल तालो नदो अबना ना व अबनाकुम निशाना व निशाकुम अनफुसना व अनफुसकुम अनफुसना व अनफुसकुम में सरकार किसको लेके गए? मेरे आका है और अली हैदर कर्रार है। अभी भी पंचन की समझ नहीं आई, 100 जूते खा के भी कहते हैं कहां लिखा नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, करबला का शाह हुसैन, या हुसैन, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन। यूं कहा करते हैं सुन्नी दास्तान अहले, यूं कहा करते हैं सुन्नी दास्तान अहले बैत। कहां लिखा है पंचन पाक, कहां लिखा है पंचन पाक? मैंने कहा निकाल सूरह आले इमरान की आयत नंबर 61 और बता मुझे। फकुल तालो नदु अबनाना व अबनाकुम निसाना व निसाकुम अनफुसना व अनफुसकुम सुम्म नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहे अलल काज़िबीन। मैं सवालिया निशान बन के पूछना चाहता हूं, बताओ इस आयत का मिसदाक कौन है? कहे बगैर गुदारा नहीं, आमिना के लाल हैं, हैदरे कर्रार हैं, जहरा बतूल हैं, हसनैन करीमैन हैं, पंचतन पाक कहे बगैर गुजारा नहीं होगा। इसलिए मेरे इमाम ने कहा ना, क्या बात रजा इस चमनिस्ताने करम की, क्या बात रजा इस चमनिस्ताने करम की जो मैदाने माबाला में उतर रहा है, क्या बात रजा इस चमनिस्ताने करम की जिसमें जहरा है कली, हुसैन और हसन फूल।
امام اپنا اپنا مرتبہ، یہاں تو کسی اور کو لے کے نہیں گئے آقا، یہاں کسی اور کو لے کے، مقام اپنا اپنا ہے، مرتبہ اپنا اپنا ہے. پادریوں نے جب دیکھا نا، جو سب سے بڑا پوپ پادری تھا نا بڑا، اس نے ایسے کر کے دیکھا نا، ایسے کر کے دیکھا، آ رہے ہیں مسلمانوں کے نبی، ان کے ساتھ کون ہیں؟ دیکھا ادھر حسن پاک، ادھر حسین، حیدر کرار. اس نے ہاتھ لگایا، اس نے کہا خدا دا واسطہ جی، ہاتھ کھڑے کر دیو، اسی کوئی مبالہ شبالہ نہیں کرنا، اے جڑے چہرے اسی ویکھنے پئے ہاں، جی اینا ہاتھ چک کے دعا کر چھڑی تے ساڈا نسلاں دا نام و نشان مٹ جائے گا. ہائے ہائے، یوں کہا کرتے ہیں سنی، یوں کہا کرتے ہیں سنی، یہ ہیں پائی تن پاک، یہ ہیں پائی تن پاک. عیسائیوں نے کہا ساڈی توبہ، نذران کے عیسا ہم مبالہ کرنے سے رہے. ان کی اتنی نورانی صورتیں ہیں، وہ ان کے چہرے بتاتے ہیں. انہوں نے ہاتھ اٹھا دیے، آمین کہہ دیا، قیامت تک ہماری نسلیں ختم ہو جائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، کربلا کا شاہ حسین، کربلا کا شاہ حسین، اکھ دی ٹنگن دل کا چین، کربلا کا شاہ حسین. مقام اپنا اپنا ہے، مرتبہ اپنا اپنا. جب امہات المومنین، میرے نبی کی تمام بیویاں، غور سے سنو، تمام ازواج مطہرات، وہ پاک باد عفت شعار بیویاں، وہ مقدس خواتین جن کو رحمت کائنات نے اپنے عقد زوجیت میں قبول فرمایا، وہ خواتین جن کو میرے آقا نے اپنے عقد زوجیت میں قبول فرمایا، جنہیں اپنے حرم میں آنے کا شرف بخشا، بے نیاز رب نے اپنے محبوب کی تمام بیویوں، ان کے مقام و مرتبے کو قرآن میں بیان کیا. النبی اولا بالمومنین من انفسہم، دنیا والوں میرے نبی تمہاری جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں. وازواجہ امہاتہم، اور ان کی تمام بیویاں ایمان والوں کی مائیں ہیں. ایمان والوں کی مائیں، حضور کی تمام بیویاں ایمان والوں کی. اور جس جس عورت کو حضور کے عقد زوجیت میں آنے کی سعادت مل گئی، وہ ام المومنین ہے. مگر عائشہ صدیقہ کی شان کو چن کر ایسا ممتاز کیا نا، اہتمام ہوا حضرت عائشہ پہ. کسی کی صفائی بھائی دیتا ہے، کسی کی صفائی رشتے دار دیتے ہیں، نانکے داد کے صفائیاں دیتے پھرتے ہیں. قربان جائیں ام المومنین پہ اتحام ہوا، صفائی عرش والا رب دے رہا ہے. آئے سنا اور دل پر نقش کرنا، عرش والے رب نے کہا ھذا بہتان عظیم، ھذا بہتان عظیم، ھذا افق مبین. اوے عائشہ صدیقہ ازواج مطہرات میں وہ ہیں جن کی شان میں سورہ نور پڑھ کے دیکھ، 18 آیتیں عرش والے رب نے نازل فرمائی. ام المومنین عائشہ صدیقہ کی شان میں کتنی آیتیں نازل ہوئیں؟ 18 آیتیں. کیڑی سورت میں؟ سورہ نور. 18 آیتیں. وہ ایک آیت ہی کافی تھی. بے نیاز رب نے تکرار کیا ھذا افق مبین،
हाजा बोहतान अजीम। रब ने अगे बड़ा वड्डा बोहतान है जेड़ा आयशा सिद्दीका ते लाया गया। पाक बेनियाज रब हजरत आयशा की पाक दामनी का कुरान में ऐलान कर रहा है। ये बेटी है अबू बकर सिद्दीक की, उमर बिन खत्ताब की बेटी हफ्सा हुजूर के निकाह में। सहाबा अहले बैत की अजमत देखो, ताल्लुकात देखो। खुलफाए राशिदीन में से पहले खलीफा राशिद अबू बकर की बेटी हुजूर के निकाह में, दूसरे खलीफा राशिद उमर बिन खत्ताब की बेटी हफ्सा हुजूर के निकाह में, तीसरे और चौथे दामाद उस्मान हैदर कर्रार जिनके निकाह में मेरे मुस्तफा की शहजादियां आई है। ये रिश्ते ऐसे ही नहीं तय हो गए, झगड़ा हो जाने के थे। ये रिश्ता कराया किन्ने सी यार, ये किन्ने कराया सी रिश्ता? वो जी करो लड़ाई नहीं मुकदी, ये लड़ाई नहीं मुकदी, असी ये मैं क्या रिश्ता कराया किन्ने सी? वो एक बंदा सी मल्लेदार, उन्हें करा दिया। वो जहां मुस्तफा ने रिश्ते लिए, जहां बेटियों के रिश्ते दिए, आमिना के लाल फरमाते मा सब इल्ला बिल वही मिन अल्लाह। लोगों जहां से मैंने रिश्ते लिए अल्लाह की वही के मुताबिक लिए, जहां दिए अल्लाह की वही के मुताबिक दिए। जहां रिश्ते दिए अर्श वाले रब की वही के मुताबिक, जहां से रिश्ते दिए अल्लाह की वही के, मा ज़ब्बैतुहु इल्ला बिल वही मिन अल्लाह तआला, मैंने तो अल्लाह की वही के मुताबिक की है। सुनो सहाबा और अहले बैत के ताल्लुक, मकाम अपना अपना है, मर्तबा इनकी शान इनकी है भाई, उनकी शान इनकी है। हुजूर की तो चार साहबजादियां हैं ना, तमाम मुआफिक व मुखालिफ सबकी किताबों में हवाला, अंडरलाइन मेरी लाइब्रेरी, जिसका जी चाहे 24 घंटे में हाजिर। रसूलुल्लाह की चार साहबजादियां, लेकिन बाकी तीन साहबजादियों के लिए नहीं फरमाया। सुनना जरा, नींद तो नहीं आ रही? नारे तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, मस्बह के सुन्नत व जमात, मरहबा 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 मरहबा, दरगाह मुकद्दसा खान के डोगरा शरीफ, दरगाह अबू अल फैज, दरगाह अबू अल फैज, अख दा तारा दिल दा चे मकाम अपना अपना मर्तबा। मकाम अपना अपना मर्तबा अपना। जहरा का निकाह हुआ ना जब हैदर कर्रार से, शाहकोट वालों दिल पर नक्श कर लेना, मेरे आका ने फरमाया अली जब तक तेरे निकाह में जहरा पाक है अली तो दूसरा निकाह नहीं कर सकता। खुल गई गुंजलां सारियां डाल आए हैदरी, जब तक जहरा, जब तक जहरा निकाह में है अली दूसरा निकाह। शाहकोट वालों कुरान कहे फन की हू मा ताब लकुम मिनन निसा मथना व सुलासा व रुबा, दो दो तीन तीन चार चार करो बीबियां। कुरान कह रहे फन की हू मा ताब लकुम, ये मा ताबा का माना कर रहे हो
जेड़ियां औरतां तुहानू पसंद ने माताब लकुम मिनन निसा औरतों विचों जेड़ियां तुहानू पसंद होन निकाह पसंद करो मसना व सुलासा व रुबा दो दो तीन तीन चार चार रख सकते हो फाइन खिफ्तुम अल्लाह तअदिलु फवाहिदा चवां नू कपड़े इको जे लैके देने रिहायश इको जी खाना इको जिहा ते जे बराबरी नहीं कर सकते ना तो फिर फवाहिदा चार बीवियों की इजाजत है मगर हुजूर ने पाबंदी लगाई हजरत अली पे मैं पूछता हूं मुंह मांगा इनाम दू काबे के रब की कसम जो इनाम मांगे इनाम दूंगा जो तू मांगेगा वो इनाम दूंगा मुझे एक ज़ईफ रिवायत भी निकाल के दिखा दे हजरत अली ने कहा हो या रसूल अल्लाह रब ने चार दी इजाजत दी है तुसी क्यों पाबंदी ला दे रब ने जो आख्या चार करो तो हजूर तुम मैनू हम पाबंदी ला छी दूजा निकाह नहीं कर काबे के रब की कसम है अली पाक ने जब तक जहरा रही अली ने किसी को निकाह में कबूल किया नहीं जितने निकाह मौला अली ने किए जहरा पाक के विशाल के बाद किए ये पाबंदी क्यों लगाई थी रब ने जो चार दी इजाजत दी पाबंदी इसलिए लगाई थी बराबरी का हुक्म है वो कायनात में केड़ी औरत है जेड़ी जहरा दी बराबरी करे वो केड़ी औरत है जेड़ी जहरा दी बराबरी करे इसलिए मेरे आका ने फरमाया अली जब तक जहरा तुम्हारे निकाह में है तुम दूसरा निकाह कर सकते यहां तो कुरान ने अज़वाज मुतहर मुमताज बारे में कहा लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा ऐ नबी के घर वालियों नबी की बीवियों तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा औरतों विचों तुसी किसी और औरत की तरह नहीं तुसी नबी दे हरम वाली उम्महातुल मोमिनीन हैं भाई जो मकाम अर्श वाले रब ने उम्महातुल मोमिनीन का मकाम रखा है वो उनका मकाम है जो असहाबे रसूल का मकाम रखा है वो उनका मकाम है जो मकाम आले रसूल का रखा है वो आले रसूल का मकाम है। बाबा सादी एवं नहीं कह गया इलाही बहक्के बनी फातिमा इलाही बहक्के बनी फातिमा के बर कौले ईमा कुनी खातिमा अगर दावतम रद कुनी वर कबूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल जिस जिस को जो मकाम दिया वो उनका मर्तबा और मकाम है और जिस जिस को जो मकाम मर्तबा दिया वो उनकी शान और मकाम और मर्तबा है इसीलिए कुरान ने कहा रुहमाउ बैनहुम ये सहाबा तो आपस में बड़े नरम दिल है नरम खू है सहाबा मेरे आका के विसाल का वक्त आया ना अल्लाह अकबर सहाबा मुंतजिर हैं कि हुजूर तशरीफ लाएं और नमाज पढ़ाएं आहें सिसकियां आंसू मेरे आका की तबीयत मुबारक इंतहाई नकाहत है तबीयत मुबारक दरवाजे पे निगाहें लगी हैं सहाबा की कि आका ने आना था तशरीफ नहीं लाए और सहाबा ये जान गए थे कि हुजूर की तबीयत आज ज्यादा ही नकाहत है गलब है निकाहत का निगाहें दरवाजे पे हैं सोचते सोचते सहाबा आलम तसव्वुरात में बड़े दूर निकल गए आंसू आहों और सिसकियों में बदल गए रोने की जब आवाजें आने लगी ना मस्जिद से तो हुजूर ने फरमाया ए आयशा ये मस्जिद से रोने की आवाजें कैसी हैं लोग रो रहे हैं हुजूर मुंतजिर हैं लोग नमाज के लिए इंतजार कर रहे हैं और आपकी तबीयत मुबारक अलील है नकाहत है मुंतजिर हैं
नमाजी जमा है सहाबा नमाज के लिए, मेरे आका ने फरमाया मुरू अबा बकर फल युसल्ली बिन्नास, जाओ अबू बकर को कहो मेरे मुसल्ले पे खड़ा होके नमाज पढ़ाए। हुजूर ने फरमाया मुरू अबा बकर फल युसल्ली बिन्नास, सही बुखारी है। हजरत आयशा सिद्दीका ने पता है क्या कहा, हुजूर मेरे बाप अबू बकर रकीकुल कल्ब हैं, वो तो आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं करते, वो तो नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे, मुसल्ले पे खड़े होंगे तो वो तो बेहोश होके गिर जाएंगे। हुजूर नजरे सानी फरमाएं, किसी और की ड्यूटी लगाएं। फरमाया नहीं आयशा, नमाज पढ़ाएगा तो अबू बकर पढ़ाएगा। तीसरी मर्तबा हजरत आयशा सिद्दीका ने फिर हाथ बांध के अर्ज की आका किसी और की ड्यूटी नहीं लग सकती, किसी और की ड्यूटी लगा दें। मेरे सही मुस्लिम में है, बुखारी के बाद मुस्लिम का दर्जा है। हुजूर ने फरमाया आयशा अबू बकर के होते हुए किसी और के इमाम बनने पर ना अर्श वाला रब राजी है ना ईमान वाले राजी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गली गली नगर नगर मेरे नबी का हम सफर, चर्चा जिसका अर्श पर लगेगा नारा फर्श पर, गली गली नगर नगर नारा हैदरी, दरगाह मुकद्दसा अल फैज़ खान का डोगरा शरीफ। इनके लिए फरमाया नमाज पढ़ाएगा तो अबू बकर, अबू बकर के होते हुए किसी और के इमाम बनने पर ना अर्श वाला रब राजी है ना ईमान वाले राजी हैं। मैं करूं तो क्या करूं, नमाज पढ़ाएगा तो अबू बकर पढ़ाएगा। जब अबू बकर सिद्दीक को हुक्म हो गया, नमाज पढ़ा रहे थे ना, सरकार की तबीयत मुबारका में अफाका हुआ, फरमाया मैं देखूं मेरे अबू बकर की इमामत में किस तरह लोग नमाज पढ़ रहे हैं। अबू बकर नमाज पढ़ा रहे हैं, सहाबा पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। हुजूर ने पर्दा उठा के देखा कौन कौन खड़ा है अबू बकर के पीछे, कौन कौन खड़ा है। काबे के रब की कसम है मुस्तफा ने देखा हुजूर के सगे चचा अब्बास पीछे खड़े हैं, हैदरे करार मौला अली खड़े हैं, हसने मुस्तफा खड़े हैं, हुसैन शहीद करबला पड़े। देखा सारे ही अबू बकर की इमामत पे मुत्तफिक है, नमाज पढ़ने लगे ना, हदीस मैं पढ़ता हूं, हाय हाय मुहद्दिस आजम हदीस जब पढ़ाते थे ना, जहां नबी पाक के मुस्कराने का जिक्र आता तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आती। सुभान अल्लाह, तलबा को कहते थे जहां हुजूर के मुस्कराने का जिक्र आए तुम भी मुस्कराया करो। अब हदीस मैं पढ़ता हूं, देखा ना अबू अबू बकर के पीछे कौन है, देखा चचा अब्बास भी है, हैदरे कर्रार भी हैं, हसन भी हैं, हुसैन भी हैं, उमर हैं, उस्मान हैं, तलहा हैं, जुबैर हैं, जलील कदर अजिल्ला सहाबा किराम पीछे खड़े हैं। अल्लाह अकबर, बुखारी के अंदर हदीस है मेरे मुस्तफा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, मुस्कुराहट आ गई। सतारा नमाजें पढ़ाई हुजूर की जाहिरी हयात, सहाबा और अहले बैत के ताल्लुकात। जब खिलाफत का वक्त आया ना, हुजूर का विसाल मुबारक हुआ, मौला अली पाक ने जब सिद्दीक की खिलाफत की बैत की तो क्या फरमाया, फरमाया हमारे आका ने अबू बकर को हमारे दीन की इमामत के लिए चुना, हमने अबू बकर को दुनिया की इमामत के लिए चुन लिया, हमने दुनिया की इमामत के लिए चुना। ये प्यार और मोहब्बत है। फिर उमर फारूक का दौरे खिलाफत, अब्दुल्ला इब्ने उमर खलीफा वक्त है, अमीरुल मोमिनीन है,
इमाम अदल है, इमाम हुर्रियत है, जिसको रब से मांग के लिया था, जिसके मुतल्लिक फरमाया लव कान अबादी नबी लकाना उमर, किसी और के लिए नहीं फरमाया, ये फरमाया तो उमर बिन खताब के लिए फरमाया, किसी और के लिए फरमाया मेरे बाद अगर नबूवत का सिलसिला जारी रहना होता तो खताब का बेटा उमर नबी होता। लव कान अबादी नबी लकान उमर, और जिसके मुतल्लक मुस्तफा ने जो फरमा दिया वो उनका मकाम और मर्तबा है, और जिसके मुतल्लक आका ने जो फरमा दिया वो उनकी शान उनका मर्तबा है। हजरत उमर बिन खत्ताब का बेटा अब्दुल्ला आ रहा है, हुसैन पाक ने कहा अब्दुल्ला तुम तो हमारे गुलाम जादे हो, तू साडे गुलाम का पुत्र है। हजरत अब्दुल्ला ने कहा अब्बा जान हुसैन ने आज मुझे कहा है कि तू हमारा गुलाम ज्यादा है। फरमाया आंखों में आंसू आए, फरमाया उनसे कहो जो फरमाया है जरा लिख कर दे दे। पूछने वालों ने पूछा लिखवा के क्या करेंगे, फरमाया पूछते हो करूंगा क्या, जब हुसैन लिख देंगे अब्दुल्ला हमारा गुलाम ज्यादा है ये मेरे पास सनद आ जाएगी, जब मेरा इंतकाल हो जाए ये नबी साए हुसैन मेरे कफन में रख देना, जब सरकार जलवा फरमा होंगे मैं अर्ज करूंगा आका आपके नवासे ने मुझे अपनी गुलामी में कबूल फरमा लिया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन। उमर का दौरे खिलाफ हुसैन हुजूर के कंधों पे खेल रहे हैं। मैंने जुमे में अर्ज किया है निहायत सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल, ये फैजान नजर था या ते मक्तब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाबे फर्जंदी, ये आदाबे फर्जंदी। इस्माइल तो इब्राहिम के पास रहे ही नहीं, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम शाम में रहते थे और इस्माइल अलैहिस्सलाम तो मक्के में रहते थे, कभी कभी आते थे मिलके चले जाते थे। हुसैन तो वो हैं कभी कंधे पे सवारी कर रहे हैं, कभी गोद में खेल रहे हैं, कभी मुस्तफा सजदे में हो छलांग लगा के ऊपर बैठ जाते हैं। ये फैजाने नजर था या के मकतब की करामत। दारुलूम में पढ़ने तो हजरत इस्माइल नहीं गए थे, मदरसे में तो नहीं गए थे, ये फैजाने नजर था ना। अगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फैजाने नजर का ये आलम है या अबती फाल मा तो अमर, तो जिनकी जुल्फों के साथ हुसैन खेलते रहे, कंधे पे बैठे हुसैन, हाय हाय क्या मंजर होगा। हुसैन हुजूर के कंधों पे, दोनों पांव हुसैन के हुजूर के सीने से, हुजूर ने दोनों हाथों से हुसैन के पांव पकड़े हुए हैं, हुसैन हुजूर की जुल्फों को थामे हुए हैं। मस्जिद नबवी से निकल के मेरे आका गली में आ गए, सामने उमर आ रहे थे, वो उमर जिसको रब से मांग के लिया था। उमर के चेहरे पे मुस्कुराहट आई, कहा हुसैन बड़े बुलंदो बाला हो, बड़े अजीम हो, आली मर्तबत व आली वकार हो, तुम्हारी सवारी कितनी अजीम सवारी है, सवारी तुम्हारी बड़ी अजीम, नेमल मरकब, रसूल तुम्हारी सवारी बने। मेरे आका मुस्कुरा के फरमाते हैं उमर यकीनन हुसैन की सवारी अच्छी है, मगर ये तो देख सवारी का सवार कितना अच्छा है। फनी अमर राकिब, फनी अमर राकिब,
अगर हुसैन की सवारी अच्छी है तो उमर ये भी तो दे कि हुसैन जो मुस्तफा के कंधों पे सवार है ये सवार कितना अजीम है। बिल बिल ये बिल यकीन हुसैन है, ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है, बिल यकीन हुसैन है, ये बिल यकीन हुसैन। हजरत बिलाल चले गए थे मदीना छोड़ के, तुम्हें पता ही नहीं साहबा कितनी ताजीम करते थे हसनैन की। यहां तो उमर बिन खत्ताब कह रहे हैं हुसैन से लिखवा लाओ, और लिखवा लाओ सनद जिसको हुसैन ने गुलामी में कबूल कर लिया है उससे बड़ा भी कोई खुश नसीब है। ये कौन कह रहा है? उमर कह रहा है। बिलाल छोड़ के चले गए मदीना शरीफ, कहां गए? शाम में डेरे लगा लिए। बिलाल क्यों आए हो मदीना छोड़ के? लोग तो मदीने की मौत मांगते हैं, तुम मदीना छोड़ आए हो? उन्होंने कहा जब आजान पढ़ता था जाहिरन हुजूर का जलवा देखता था, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, मैं इसलिए मदीना छोड़ा है। खैर बात, शाम में आ गया। कुछ दिन गुजरे ना तो सरकार ख्वाब में मिले, फरमाया बिलाल तू हमें छोड़ के चला गया है, तेरा दिल नहीं करता हमें मिलने को? तेरी तो परीत ही बड़ी थी हमारे साथ, अब तू हमें मिलने भी नहीं आता, तेरा दिल नहीं करता मिलने को? ख्वाब में आका का जलवा सेबा देखा, सुबह ही तैयारी की, रखते सफर बांधा, मदीने की तरफ चल पड़े। आए ना मदीना तो तैयबा, पूरे मदीने में शोर मच गया। मुअज्जिन रसूल बिलाल आ गए, बिलाल आ गए, बिलाल आ गए। लोगों ने कहा इस्तकबाल हुआ, बिलाल जरा वो अजान तो सुना दो जो हुजूर की जाहिरी हयात तैयबा में हमें सुनाया करते, तुम हुजूर के मुअज्जिन हो। बिलाल ने कहा मैं अजान नहीं पढ़ सकूंगा, मुझसे तकमील नहीं हो सकेगी, मुझ में यारा नहीं अजान पढ़ने का, ताकत नहीं, हिम्मत नहीं। सबको जवाब दे दिया। लोगों ने कहा एक रास्ता है, हसनैन को ले जाओ, जब हसनैन सिफारिश करेंगे तो ला मुहाला बिलाल अजान पढ़ेंगे। हसनैन आए, बिलाल से आके चिमट गए। मैंने किताबों में पढ़ा है कि हजरत बिलाल के पेट के ऊपर चढ़ गए, लेटे हुए थे ना तो मोहब्बत से ऊपर पांव रख के ऊपर चढ़ गए, कहा चाचा जान उठो उठो और वो अजान सुनाओ, वो अजान सुनाओ जो नाना जान की मौजूदगी में पढ़ा करते। अब हसनैन आए थे, कैसे इनकार करते? शहजादों के पांव चूमे, आगोश में लिया, प्यार किया, कहा आपको मैं नहीं टाल सकता, लेकिन करूं क्या, मुझसे पड़ी नहीं जाएगी। हजरत बिलाल जब चबूतरे पे चढ़े ना, कुबरे बिलाल पे अजान शुरू की, अजान जब शुरू की अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, मदीने में कोहराम मच गया। जाओ सीरत की किताबों में लिखा है कि कयामत से पहले कयामत आ गई मदीना मुनव्वरा। हुजूर के विसाल के दिन जो कैफियत मदीना पाक की थी, बिलाल के आने पर वही कैफियत हो। औरतें बच्चे मस्जिद नबी में जमा है, आज बिलाल अजान पढ़ेगा, अजान पढ़ेगा। बिलाल ने जब अजान पढ़ी ना तो छोटे छोटे मासूम बच्चे माओ से पूछते थे अम्मा बिलाल आ गए हैं मुस्तफा कब आएंगे? हाय हाय, बिलाल तो आ गए, आका कब आएंगे? किताबों में लिखा है कि जिस दिन मेरे आका का विसाल हुआ, मदीना पाक की जो कैफियत थी बिलाल के आने पर वो कैफियत हो गई। बिलाल अजान न पढ़ सके, पढ़ा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, गश खा के बेहोश होके गिर पड़े। दूसरे मुअज्जिन ने अजान मुकम्मल की, हाजिरीन मोहतरम सहाबा हसनैन से कैसे प्यार करते थे, उनकी मोहब्बतों का आलम क्या था।
इधर हजरत अबू बकर की बात सुनी, हजरत उमर की सुनी, आओ हजरत उस्मान की भी बात सुनते चलो। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जो मौजू दिया आपने लिखा है, मैं आपसे भी पूछने का हक रखता हूं। उस्मान गनी के घर का मुआसरा है, 40 दिन मुआसरा रहा उस्मान के घर का। मैं पूछता हूं ये दरवाजे पे कौन खड़ा पहरा दे रहा है, कौन पहरा दे रहा है? लिखने वालों ने लिखा, एक हसन मुश्तबा थे, दूसरे हुसैन शहीद करबला थे। तलवारें पकड़ी हैं, उस्मान के घर का मुआसरा है, पहरा देने वाले हसनैन हैं और खड़ा करने वाले हैदर कर्रार। फरमा बेटा बुलवाई आए हैं, इजाजत मांगी है, उस्मान तलवार उठाने की इजाजत नहीं देता। बेटा तुम दरवाजे पे पहरा दो, कोई कातिल अंदर ना दाखिल हो सके। जितने कातिल आते थे देखते थे दरवाजे पे हसनैन खड़े हैं, चुपके से पीछे चले जाते थे। इसीलिए दीवार फलांग कर पिछले घर की तरफ से कातिल आए थे। जब हजरत उस्मान शहीद हुए ना तो मौला अली तशरीफ ले आए, पूछा बेटा हसन बेटा हुसैन तुम्हारे होते हुए कातिल अंदर कैसे दाखिल हो गए? अर्ज की अब्बा जान इस रास्ते से कातिल नहीं गए, वो तो पिछली दीवार से आए। पहरा देने वाले हसनैन करीमैन थे और सबसे पहले जाने वाले हैदर कर्रार थे। उस्मान एक आवाज दो लाखों तलवारें निकल आएंगी, आप हुक्म तो करो। फरमाया अली ये प्यारे नबी का शहर है, दियारे हबीब है, मैं इसकी गलियों को खून से रंगीन नहीं करना चाहता और एक जान को बचाने के लिए दूसरी जानों को जाया नहीं करना चाहता। उस्मान गनी खलीफा वक्त हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, किसी को तलवार उठाने की इजाजत नहीं, खुद शहीद हो गए, इजाजत नहीं थी। फिर हजरत मौला अली हैदर कर्रार, आपसे किसी ने पूछा अबू बकर और उमर के उस्मान के जमाने में इतनी शोरश नहीं हुई और आपके जमाने में हम देखते हैं कि आप दारुल खिलाफा कूफे में ले गए? फरमाया उनका मुशीर मैं था और मेरे मुशीर तुम जैसे नालायक हो। मैं तो अबू बकर और उमर और उस्मान का मुशीर था। मैंने कहा अली ने बिल्कुल सही कहा, हजरत उमर एक मसला ऐसा आया, बड़े बड़े जजों की ज्यूरी बैठी मगर किसी नतीजे पर न पहुंचे। किसी ने कहा कि मौला अली से भी मशवरा कर लो, उनकी भी राय ले लो। जब मसला बताया गया तो मौला अली ने फरमाया ए उमर मेरे ख्याल में यहां यूं कर लिया जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। जब वो राय सामने आई ना तो फिर उमर ने जो लफ्ज कहे ना, आपने फरमाया लौला अलीयुन लौला अलीयुन लहलका उमर, अगर इस मसले में अली मेरी रहनुमाई न करते तो उमर हलाक हो जाता, तो उमर हलाक हो जाता। हाजिर मोहतरम, वाकई करबला के तनाजुर में जब देखते हैं, वक्त ज्यादा हो रहा है, आइए मौजू को समेटते हैं। जिसका जो मकाम है, जिसका जो मर्तबा है, वो उन्हीं की शान है, वो उन्हीं का मर्तबा है। अब जरा अंदाजा फरमाओ कि मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, जहरा पाक से निकाह होता है, उर्दू ने फरमाया हर एक का नसब उसके बेटे से चलता है, मेरा नसब मेरी बेटी से चलेगा। अब सैयद कौन है? मौला अली ने मुतअद्दद निकाह फरमाए जहरा पाक के विसाल के बाद, कई शादियां की, औलादें हुई, मगर सैयद सिर्फ वो हैं जो औलादे जहरा है, क्योंकि हुजूर ने फरमाया हर एक का नसब बेटे से चलता है, मेरा नसब मेरी बेटी से चलेगा। या तो हुसैनी सैयद होंगे या हसनी सैयद होंगे, औलादे फातिमा।
इलाही बहके बनी फातिमा के बरकौल ईमा कुनी खातिमा अगर दावतम रद कुनी वर कबूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल। इमाम हसन की औलाद में से कयामत तक जो होंगे वो हसनी सैयद, और जो इमाम हुसैन पाक की औलाद से होंगे वो हुसैनी सादात होंगे, और कुछ नजीबुत्तरफैन सादात कि वालिद माजद की तरफ से हसनी सैयद जैसे सरकार गौसे पाक शहनशाह बख्त नजीबुत्तरफैन हैं, वालिद पाक की तरफ से हसनी सादात, वालदा माजदा की तरफ से हुसैनी सैयद। तो सैयद तो वही है जो जहरा की औलाद है, तो अली पाक की दूसरी औलाद तो सैयद नहीं है, अली पाक की वो औलाद जो सैयदा जहरा पाक के बतन से है वही सैयद। करबला के शुहदा 72 अफराद थे कुल करबला में, जिनमें से बनू हाशम के खानदान के 20 अफराद थे, 20 अफराद। जहां हुसैन करबला में शहीद हुए वहां मेरे अली के एक बेटे का नाम अबू बकर है जो करबला में शहीद हुआ, फिर अली के एक बेटे का नाम उमर है जो करबला में शहीद हुए। जब तीसरा बेटा आया घर में मशवरा हुआ कि अब क्या नाम रखा जाए, फरमाया अबू बकर के बाद उमर है, उमर के बाद उस्मान है, अब उस्मान ही नाम रखा जाएगा। हजरत मौला अली ने अपने तीन बेटों के नाम असाबे सलाजा के नाम पे रखे। जो करबला सवारी पे गया है ना उससे पूछो, जहां शुहदाए करबला के मजारात की तख्तियां लगी हुई है ना, दीवार है एक पर, उसमें लिखा है अबू बकर बिन अली, उमर बिन अली, उस्मान बिन अली। और इमाम हसन मुश्तबा आपके एक बेटे का नाम उमर बिन हसन है जो करबला में शहीद हुए हैं, उमर बिन हसन करबला में शहीद हुए हैं। हाजरीन मोहतरम, सहाबा का अपना मकाम, अहले बैत का अपना मकाम। दो हदीसें सुन लें, मेरे आका ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीन, मेरी सुन्नत भी तुम पर लाजम है, खुलफाए राशिदीन की सुन्नत भी तुम पर। और खुलफाए राशिदीन कितने है जी? हाँ कितने? पांच, पांच खुलफाए राशिदीन। वो खुलफाए अरबा हैं लेकिन आम यही तसव्वुर है कि चार हैं खुलफाए राशिदीन। एक बहुत बड़ी दलील है वो सुन लें, सारी जिंदगी काम आएगी। मेरे आका की हदीस है मेरे बाद खिलाफत 30 साल रहेगी। कितने साल? 30 साल मेरे बाद खिलाफत रहेगी। उसके बाद क्या होगा? फरमाया उसके बाद मुलुकियत आ जाएगी। ये हुजूर की हदीस है, बादशाहत आ जाएगी, मुलुकियत आएगी, खिलाफत रहेगी तो 30 साल। 30 साल जब मुकम्मल होंगे खिलाफत भी मुकम्मल। अब उसके बाद जो भी होगा वो बलुकियत है, वो बादशाहत है। हजरत मौला अली का दौर खिलाफत 5 साल पर मुश्तमिल है, लेकिन इमाम अली की शहादत के बाद 30 साल पूरे नहीं होते जब तक इमाम हसन मुश्तबा की खिलाफत के 6 महीने शामिल न किए जाए। तो अली पाक की शहादत जब हुई, जख्मी हुए ना, तो लोगों ने कहा कि अपने बेटे हसन मुश्तबा को खलीफा बना दे। फरमाइए मैं खलीफा नहीं मुकर्रर करता, ये तुम्हारी सवाबदीद पर है, अगर तुम चाहते हो तो हसन को खलीफा बना लो, मैं नामजद नहीं करता। लोगों ने इसरार किया और इमाम हसन मुश्तबा को खलीफा बना दिया। 6 माह आप खलीफा रहे, 6 माह इमाम हसन मुश्तबा के 6 महीने शामिल किए जाएं तो फिर 20 साल मुकम्मल होते हैं। तो 5वें खलीफा राशिद इमाम हसन मुश्तबा हैं रज़ी अल्लाह, और इनके बारे में मेरे आका ने फरमाया था
یہ چھ مہینے بعد خلافت کیوں چھوڑی تھی؟ حضور نے پہلے ہی بتا دیا تھا. فرمایا ابنی ہذا سیدن، فرمایا لوگو یہ میرا بیٹا سردار ہے، مسلمانوں کے دو گروہوں کے درمیان اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ صلح کرا دے گا. دو بڑے گروہ خون ریزی سے بچ گئے، اور امام حسن مجتبیٰ خلافت سے دستبردار ہو کر آپ نے استعفیٰ دے دیا، اور آپ کا چھ مہینے کا پیریڈ شامل کیا جائے تو پھر 30 سال مکمل ہوتے ہیں. تو اب میرے آقا کی حدیث پھر سنیں، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت بھی تم پہ لازم ہے، خلفاء راشدین کی سنت بھی تم پر لازم ہے. اور جہاں تک اہل بیت کا معاملہ ہے، اور ایک اور حدیث ساتھ میں لا لیں، اصحابی کا نجوم بعیہم اقتدیتم، فرمایا میرے تمام صحابہ ہدایت کے ستارے ہیں، جس کے بھی اقتداء کرو گے پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. اور اہل بیت کے بارے میں فرمایا مثل اہل بیتی کسفینۃ نوح فمن رقبها فقد نجا ومن تخلف عنها فقد ہلک، میرے اہل بیت کی مثال اس طرح ہے جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، جو سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا، جو سوار ہونے سے رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا. اسی لیے میرے امام کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، کہ اصحاب حضور نجم ہیں، ناؤ ہے عطرت رسول اللہ. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. قرآن نے کہا کہ اہل بیت سے اللہ نے نجاست کو دور کرنے کا ارادہ فرما لیا. اب اہل بیت کون کون اہل بیت ہے؟ لوگ بحث کرتے پھرتے ہیں. میں نے کہا قرآن کی روح سے دیکھ لیں، تمام ازواج مطہرات حضور کی اہل بیت ہیں. امام حسن پاک، امام حسین پاک، مولا علی پاک، سیدہ زہرا پاک سلام اللہ علیہا، یہ میرے آقا کے وہ اہل بیت ہیں جن کے لیے ہاتھ اٹھا کر میرے آقا نے فرمایا، کمبل کے نیچے لیا ہوا ہے مصطفیٰ کریم نے، زہرا ہیں، علی ہیں، حسنین ہیں، رحمت کائنات فرماتے ہیں اللہم ہاؤلاء اہل بیتی، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، وطہرہم تطہیرا، بے نیاز رب انہیں ایسے پاک کر دے جیسے پاک کرنے کا حق ہے. میرے آقا نے یہ کیوں فرمایا؟ میرا اپنا یہ ایمان و ذوق ہے، حضور کی زبان سے جن کے لیے اہل بیت کے لفظ نکل جائیں ان کے اہل بیت ہونے کا انکار کرے تو مردود ہو کے تو مرے، مردود ہو کے تو مرے نا. آج تو لوگ ویسے کرتے، نہیں جی یوں کہ چونکہ چنانچہ، یہ نہیں وہ مراد ہے، وہ نہیں یہ مراد ہے. میرے آقا نے وہ راستہ ہی بند کر دیا، خود اپنی زبان سے ان ہستیوں کو کیا فرمایا، یا اللہ یہ میرے کیا ہیں؟ آواز نہیں آئی، یہ میرے. اس لیے جن کو آمینہ کے لال نے اہل بیت کہہ دیا، ان کے اہل بیت کا انکار کرے تو کم از کم مردود ہو کے تو مرے نا، کہ ان کو تو زبان رسالت سے اہل بیت کہا گیا. یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، بات دور چلی جائے گی، مقام اپنا اپنا، مرتبہ اپنا اپنا. ہر عورت کو مجبوری کے دن آتے ہیں، جسم ناپاک ہو جاتا ہے، بچہ پیدا ہو عورت نماز نہیں پڑھ سکتی، جب تک خون نفاس بند نہ ہو نماز تھوڑے بولیں نماز. تو جب حسن پاک پیدا ہوئے تھے زور کی نماز پڑھی تھی سیدہ عالم نے، حسن پاک کی ولادت ہوتی، تھوڑی دیر بعد پھر اذان ہوتی ہے، زہرا پاک عصر کی نماز پڑھتی ہے. احمد رضا نے ایسے ہی نہیں کہا، آب تطہیر سے جن کے پودے جمے اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام. تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا، تو ہے عین نور سب گھر.
ऐसे ही कोई जलता फिरे तो जलता फिरे, जिसके लिए मुस्तफा ने जो फरमा दिया वही हक है। यहां तो अहमद रजा ने हमारा ईमान बचा लिया है। अहमद रजा कहते हैं इस अकीदे पर डटे रहना, मेरे आका की आल वो है, तेरी नस्ले पाक में है। मैं कहता हूं जैसे सुन्नी आले बैत की शान बयान करता है कोई कर ही नहीं सकता। यूं कहा करते हैं सुन्नी, क्या तेरी नस्ले पाक में है। सोच के बात करना, तेरी नस्ले पाक में है। बच्चा बच्चा नूर का तू है, ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। कोई अभी भी समझ नहीं आई अहले बैत कौन है। तेरी नस्ले पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का तू है ऐने नूर। तेरा दो तरह आए ना पढ़ नमाज सजदे बिच जी, मैं भी मेरी भी दो हाथ, नबी के भी दो हाथ हैं जी। वो जी वो भी तो इंसान ही सन, जैसे देखो दिन रात डंड पाई है साहबा ने अहले बैत में, साहब अहले बैत। अरे नादानों तुम्हें क्या खबर इन हस्तियों का मकाम क्या है। जो जुनबी हो जाए ना, इशारे में बात करता हूँ, जिस्म नापाक हो जाए, मस्जिद में आना हराम है। मस्जिद में आना, वो तुम तो अली की मिसल नहीं बन सकते, मुस्तफा का मकाम तो बहुत है। जात दी कोड़ किरली शतीरा नु जफे, अली का मकाम क्या है। अली इमाम मनस मन बोला में अली, अली इमाम मनस मन बोला में अली। ये अली वो है हमारे शजरे में है, या इलाही रहम फरमा मुस्तफा, या रसूल अल्लाह गरम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशाते, करबलाएं रद शहीद करबला। ले जी अली अली कर दे फिर दे। मैंने तुम्हें क्या खबर बेवकूफ हो, अली पाक का मकाम क्या है। हर एक का जिस्म नापाक हो मस्जिद में आना हराम। मुस्लिम शरीफ में है, मुस्लिम शरीफ जिसके मुतल्लिक कहते हैं जी बखारी विचो कट के बखाओ जी, तो मुस्लिम विचो बखाओ जी। मैं कह जो कहेंगा बखा देंगे, चौबी घंटे हाजिर हैं। तो मैं मुस्लिम शरीफ चो कट के बखाना, हुजूर ने फरमाया अली सामने बैठे थे ना, फरमाया ला यहिल्लो लियादिन इल्ला आना व अंता, ला यहिल्लो लियादिन इल्ला आना व अंता। अली तेरे और मेरे सिवा हर एक के लिए इस हाल में मस्जिद में आना हराम। तू भी इस हाल में मस्जिद में आ सकता है, मैं भी इस हाल में मस्जिद में आ सकता हूं। ज़हरा पाक तो वो है जिनको निस्वानी अवारस से अल्लाह ने पाक रखा है। तुम्हें क्या खबर ज़हरा पाक का मकाम क्या है। डॉक्टर इकबाल ने कहा है कि हजरत मरियम की एक ही निस्बत है ना ईसा की वालदा है, हजरत ईसा की, इसके अलावा और कोई फजीलत की निस्बत। फरमाते हजरत मरियम का बड़ा मकाम है ना, कुरान कहता है कानो मुहु सिद्दीका, रब ने चुने मरियम को तमाम जहान वाली औरतों पर। मगर फरमाते हैं जहरा की अजमत तो देख, असे निस्बत हजरत जहरा अजीज, हज़रत ज़हरा पाक की तीन निस्बतें हैं। अल्लाह नूरे चश्मे रहमत लिल आलमीन, हाय हाय नूरे चश्मे। आ इमामे अव्वलीनो आखरी, हुजूर की शहजादी होना एक निस्बत, मादरे आ मरकजे पुरकार इश्क, कैसी मिसाल दी है।
ज्योमेट्री बक्स में पुरकार जो है वो उसको मरकज मानकर दायरा खींचते हैं ना। इकबाल कहते हैं मादरी हां मरकज पुरकार इश्क बानवे यहां ताजदारे हलता मुर्तजा मुश्किल कुशा शेरे खुदा। इस घराने को पहचाना नहीं, जबी तो आशिक कयामत तक कहते रहेंगे मेरा सलाम अकीदत हो मेरा सलाम अकीदत हो। उस घराने को हुसैन पाल कर दिया जिसने जमाने को। अहले बैत युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुम रिज़्सा अहलल बैत। और मेरे आका का ये इंतखाब है ना जिस पे फरमाते हैं मकाम अपना अपना मर्तबा, उस दीवार के साथ टकरे मारे जो मर्जी करे। सरकार ने तो सलमान फारसी को भी कहा ये मेरे अहले बैत में से है। तुम मन न मन सजन तुम मन न मन सजन ये मेरे आका का इंतखाब है। सलमान फारसी को फरमा सलमान ओ अहले बैत में अहले बैत ही ये सलमान फारसी भी मेरे अहले बैत में शामिल है। मुकाम अपना अपना मर्तबा जिसके लिए जो कह दिया। एक और बात बताऊं सारी दुनिया आखदी है सोने मदीने वाले मेरे मापे तुहाडे तो कुर्बान फिदा का अबीब उम्मी अरबी भी चाहते ने फिदा का अबीब उम्मी पंजाबी भी चाहते ने सोने मदीने वाले आका मेरे मापे तुहाडे तो कुर्बान ते अरबी भी चाहते ने फिदा का अबीब उम्मी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। की मकाम होएगा उदा जिन्हों मदीने वाले ने आख्या साद इब्ने अबी वकास साद इब्ने अबी वकास अशरा मुबशरा विच ने ते मैदानी ओहद विच मेरे आका ने फरमाया साद मेरे मापे तेरे तो कुर्बान। हाय हाय की मकाम होएगा उस साबी दा जिन्हों हुजूर ने फरमाया मेरे मां बाप तेरे तो कुर्बान। कयामत तक आन वाली नस्ल कहदियां रहनगियां हुजूर साडे बच्चे तुहाडे तो कुर्बान। पर साद तू कितना खुश नसीब है मदीने वाले ने फरमाया फिदा का अभी व उम्मी या साद फिदा का अभी व उम्मी या साद साद मेरे मां बाप तेरे तो कुर्बान। जिसके लिए मेरे आका ने जो फरमा दिया। मकाम अपना अपना है मर्तबा बचना है अकीदा वही अपनाओ जो कुरान वाला अकीदा जो नबी के फरमान वाला अकीदा तां बचोगे जे ये अकीदा अपना सही रखना जे ये उसूल जेन विच रखो मकाम अपना अपना मर्तबा। मैं अपने जौक वास्ते हदीस सुनाड़ी तुसी भावे ना सुनो उठ के टुर जाओ मैं सुनाड़ी ये मेरा अपना जौक है अजे तक लोगों को सियाणी नहीं हुई कि साढ़े कई बेवकूफ है जी ये अबू बकर का दर्जा बहुत है कि अली का दर्जा बहुत है तो इन्हें फलाने का दर्जा तू कौन होना है फीते लैके नापण वाला। बस मेरे आका ने जो फरमा दिता है उसका अली पाक का हाथ फाड़ के ना सरकार ने फरमाया मन कुल तो मौदा हो फहादा अली उन मौदा जिदा मैं मौदा होता अली जिसके लिए जो फरमा दिया। पढ़े लिखे जाहिल पढ़े लिखे बेवकूफ ए जी सर जी साड़ा बड़ा पढ़े लिखे मैं कह के पढ़िया
जिन्हों दीन की तमीज नहीं उन्हों की पता है जी, वो साड़ा सर जी आंदा तुसी मौला ते अल्लाह मौला मेरा सर जी आंदा मौला ते अल्लाह तुसी अली नू औला आंदे हो ते मैं कहा जो कुरान जिबरील नू भी मौला आखे ते ईमान वाले नू भी मौला आखे मैं कहा पहली जवाब ते कि असी अली नू मौला तां आखने साडे सोहणे नबी पाक ने अली नू मौला आखिया हुजूर ने अली पाक दा हाथ फड़ के ना फरमाया मन कुन तो मौला हो फहादा अली उन मौला हो जिसका मैं मौला उसका अली मौला जिसका मैं मौला उसका अली मौला ते तेरी गल दा जवाब भी मैं देना कुरान विचों बुजुर्ग फरमांदे सन कुरान पढ़ो ताकि कुरान ना मने तो कुरान की मार से पवे ना मदीने शरीफ केड़ा केड़ा हाजरी दे चुका हाथ खड़े करो मैं ज़ियारत कर माशाल्लाह इतने बड़े आशके रसूल मदीने शरीफ हो आए तो इफ्तिखार रिज़वी साहब क्यों माशाल्लाह रमजान शरीफ कई दफा उठे सी कट्ठे आज ही साजिद इकबाल साहब हजूर दे गुंबद खदरा दे सामने असी तरावियों तो पहले बैठते सर सामने जलवाए सेबा देखते सर मेरे वो मंजर याद आ गया इन्हों भी याद होएगा सामने बाबे जबरील के उत्ते आयत लिखी कुरान की किनवा सुबारा जी कुरान शरीफ खोल के देखो ना ऐ सवाल का जवाब स्कूल का मुंडा सी ते मैनू आखन लगा जी वो मेरा सर जी है तो आंदा जी अल्लाह मौला है अल्लाह मौला है ते तुसी अली नू मौला आखदे हो मैं कह उस सर जी दे सिर वे सौ जुतियां मार ते कुरान खोल के सामने रख उन्हों को जी अरशा वाला रब मौला फरमाए ते किनू किनू फरमाए हो वा मौला हो व जिब्रील व सालिहुल मोमिनीन रब ने ते जिब्रील नू भी मौला आख्या है ते जिहड़े ईमान वाले नेक ने उन्हां नू भी मौला आख्या है ये बाबे जिब्रील उत्ते मदीना शरीफ सामने ये आयत लिखी कुरान दी होवा मौला हो व जिब्रील हो व सालिहुल मोमिनी ते अली ते ओने जिन्हों मदीने वाले मुस्तफा ने फरमाया मन कुन तो मौला हो फहादा अली या मौला जिदे जिदे वास्ते सरकार ने जो फरमाया ये साबत अहले बैत दे तालुकात दी नौईयत नूं ये मुहर्रम दे दिन ने इस मौजू नूं मैं किसी और मौका ते बयान करांगा हिकमत दे तहत मैं अज नहीं बयान कर रहा हालात दी नज़ाकत भी हुंदी मैं मुसबत तरीके नाल अज बयान कर दिता उहदा ये समझो कि पहला हिस्सा ते दूजा हिस्सा अगे आएगा इंशाअल्लाह लेकिन इहदे उत्ते हुण जरा गौर तुसीं करना मरतबा अपना अपना मकाम ये हुजूर ने किसी और नहीं फरमाया जिदा मैं मौला उदा ते हजरत मौला अली नू सरकार ने फरमाया और किसी नू नहीं फरमाया अली पाक सामने सन उसने फरमाया ए अली अंता अखी फि दुनिया वल आखिरा अली तू दुनिया विच भी मेरा भाई है आखिरत विच भी मेरा भाई है अंता अखी फि दुनिया वल्ला फिर तो ये शान फिर इन्हों की है ना ये मकाम तो मरतबा फिर इन्हों तो मस्जिद नबी भी सरकार तशरीफ ले आ रहे हो सज्जे अबू बकर हो खबे उमर तो साहबा दे चेहरे खिल जा हसद नहीं सी साहबा विच रब ने वो कंडा कढ़ छड़िया सी हाँ जी कुरान च السابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه یہ حضور دے فیض یافتہ نے یہ نبی پاک دے فیض یافتہ نے ان کسے کاریگر ہو मकान दे विच वायरिंग करानी सी तो वह किसी आखे यार कोई चंगा इलैक्ट्रीशियन लभ दे वो साढ़े एक नमाजी से मैनू आखन लगा जी मेरा शगिर्द मेरा झंडिया ये बड़ी सोहनी वायरिंग करता है मास्टर है वायरिंग का
ये मेरा चंडिया किसे मैदान च मार नहीं खांदा, मैं कह तेरा चंडिया मार नहीं खांदा ते जिहड़े मुहम्मद करीम दे फैज़ी आफ़ता दे सल्ले च ओ सहाबा जिन्हां ने हुजूर दी बारगाह विच रह के इक्तिसाबे फैज़ कीता है ते जिन्हां दी तरबियत आमना दे लाल ने कीती होवे वो असी तुसी असद करने आ। ले दस यार मसीह मुरीद नहीं, ये बहुता मुरीद है, ये जफियां पाते फिरते ने तो ये नाल नाल ते नेड़े नेड़े साबा विच चीज नहीं सी। साबा ने वेख्या ना इधर अबू बकर इधर उमर, हुजूर ने जफा मारिया दूंगा एक हाथ अबू बकर के कंधे पे एक उमर के कंधे पे, वो गल ऐसी ते जफा मारिया सी ना, किसी के दिल में ख्याल नहीं आया मैनू इत्थे होना चाहिए सी। ना ना सारे वेख के खुश होए ना, चेहरे खिले सारिया दे, हुजूर ने वेख्या भी सारे ही मुस्कुराते पे, सारे दे दिल बाग बाग हो गए। मेरे आका ने पूछा मेरे जान निसारो वफा शियारो, आज मामूल से ज्यादा खुशी है तुम्हारे चेहरों पे, चेहरे तुम्हारे खिले हुए हैं, चमक रहे हैं, वजह क्या है? आका वजह क्या होनी है? आपके हुस्न जमाल के जलवे हम शबो रोज देखते रहते हैं, मगर आका जितना हसीन मंजर आज देखा है जिंदगी भर कभी नहीं देखा, जिंदगी भर कभी ऐसा मंजर नहीं देखा। फरमाया मुझे भी तो बताओ ना कुछ कुछ। हुजूर दरमियान में आफताबे नबूवत जलवागर है, इधर अबू बकर है इधर उमर है, वारे मुकद्दर अबू बकर के वारे मुकद्दर उमर के दोनों रहमतुल्लिल आलमीन की आगोश में है। साहबा की खुशियां देखी ना, हुजूर ने फरमाया मैनू इत्थे वेख के खुश होंदे हो ते फिर सुनो हाकजा नुबासो यौमल कयामा, फरमाया दिहाड़ा क्यामत दा होवेगा सब तो पहले मैं अपनी कब्र तो बाहर आवांगा, मेरे सच्ची अबू बकर होगा खबे उमर, सजी अबू बकर होवेगा खबे उमर होवेगा। ते हुजूर दे रोज़े पाक विच दो ही कब्रां ने, एक हजरत अबू बकर दी एक हजरत उमर, तीसरी कब्र दी जगह खाली। हदीस शरीफ विच आउंदा हजरत ईसा अलैहि सलाम आसमान तो तशरीफ लियाउणगे ना दमिश्क विच, जामे उम्मीद मिरारा शर्की विच आपने उतरना है और आप तशरीफ लियाउणगे ते तभी विसाल जो होएगा फिर आप कब्रे मुबारक इसे दरवाजे विचों मुवाजा शरीफ वालों आपनू दाखिल किया जाएगा और तीसरी कबर अबू बकर उमर रदी अल्लाह दे नाल, चौथी कबर ए सरकार दे समेत हजरत ईसा अलैहि सलाम दी जोजरे विच बनेगी। ते हजरत उमर दा आखिरी वेला आया ना, शहीद होए ना जख्मी होके थले डिगे, ते आपने फरमाया मैनू लगता है मेरा वक्त आ गया है, ते इस तरह करोगे हजरत आयशा सदीका को इजाजत मंगो, जे इजाजत दे ना अबू बकर मेरा यार है, मैं चाहना मेरी खबर आका दे कदमैन शरीफैन विच बने, आप दी आगोश विच बने, अबू बकर मेरा यार है, असी दोवें यार कट्ठे हो जावांगे, ते जाके इजाजत मंगो। ए वेखो तल्लुकात, हजरत आयशा सदीका नूं जदों पुछया गया ना तुसी इजाजत देंदियां ये उमर दी कबर बना ली इत्थे, कोई बना देंदा अपने कमरे विच? वहां ना ना ये लै जाओ किसी होर जगह दफनाओ जाके, ये साढ़े प्यो दादे की थान, असी नहीं इत्थे दबण देना। पर आयशा सदीका उम्मुल मोमिनीन ने जदों सुनिया ना उमर ने सुनिया कह लिया फरमाया जगह रखी सी मैं अपने वास्ते, जगह रखी सी अपनी कबर वास्ते, पर उमर की खिदमात इनिया ने ना दीन वास्ते मैं अपनी कबर की जगह उमर नू वकफ कर देनी। खुद उम्मुल मोमिनीन का मजार जन्नतुल बकी में और अपनी कबर की जगह हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह तआला, क्या मकाम था सहाबा का, क्या मकाम था अहले बैत अतहार का। अल्लाह तबारक व तआला हमारे जिन अजीज़ों ने यह महफ़िल मुनक़िद की है अल्लाह ताला कबूल फरमाए, जज़ाए खैर दे, आपने जिस मोहब्बत प्यार से बयान सुना अल्लाह सबको
इसका अजर हजीम अता फरमाए। 10 मुहर्रम को याद रखना इंशाल्लाह, बड़ा वसील लंगर हमने इंशाल्लाह इमाम पाक का, आप भी घर लंगर पकाए अपने अपने घरों में, 10 मुहर्रम को इमाम पाक का लंगर पकाओ, सारा साल रिस्क में कमी नहीं आएगी। मैं लोगों को कहता हूँ दो काम करो, एक 3 रमज़ान को ज़हरा पाक का लंगर पकाया करो, 3 रमज़ान को ज़हरा पाक का विसाल है, उनका लंगर पकाओ, 10 मुहर्रम को इमाम पाक का। हुजूर को इनसे इतनी मोहब्बत है ना, इतनी मोहब्बत है हसनैन करीमैन से, हुजूर ने तो फरमाया था अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा फअहिब्बहुमा फअहिब्बा मैं युहिब्बुहुमा, या अल्लाह मैं हसन हुसैन से मोहब्बत रखता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, और जो मेरे हसन हुसैन से मोहब्बत करें अल्लाह तू भी उनसे प्यार कर। पता लगा जेड़ा हसनैन नाल मोहब्बत करे उन्हूं अल्लाह दा प्यार लभदा, रब उहदे नाल प्यार करदा। ये 10 मुहर्रम शरीफ नूं इशा दी नमाज तो बाद शहादत इमाम पाक दे मौजू ते मौलाना हसनात अहमद साहब चिश्ती रावलपिंडी तो तशरीफ लियाणगे इंशाल्लाह, बयान फरमाणगे सारे हजरात उस महफिल च भी शरीक। जोर दी नमाज तो बाद भी 10 मुहर्रम शरीफ नूं इंशाल्लाह प्रोग्राम बनाया दोस्तों ने, जोर दी नमाज तो बाद भी महफिल शरीफ भी होएगी, लंगर शरीफ भी होएगा। बहरहाल सारा दिन यौम आशूरा इहदे उत्ते फिर किसी मौके ते मैं यौम आशूरा दी निस्बत नाल गल करांगा। अल्लाह तबारक तआला जो कुछ बयान कीता है कबूल फरमाए। वा आखिर दावा ना।